बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह। मैं हूं हकीम रज़ा इलाही और आप देख रहे हैं हकीम रज़ा इलाही यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, आजकल पता है आपको, छोटे छोटे बच्चों को बड़ी खांसी लगी हुई है, शदीद किस्म की, है ना। और पता नहीं अजीब अजीब तरह की नोज़ियाँ बह रही हैं, है ना। माँ तैयार करती है, कंघी शंघी करती है, बच्चे को तैयार करके सोने सोने कपड़े पहनाती है, बाद में पता चलता है नोज़ी यहाँ तक आ रही है ना। और फिर बच्चे यूं यूं करके साफ़ कर रहे होते हैं, नाक में खुजली भी हो रही है, ख़ारिश हो रही है, रात को सोते तो सीने में से आवाज़ आ रही है, और ख़ुसूसन रात के वक्त खांसी ज़्यादा होती है, शदीद किस्म की। और ऐसी खांसी कि उस पर सिरप और शरबत वगैरह कोई असर कर ही नहीं रहे। और अमूमन इससे हम तिब में कहते हैं या उर्दू ज़ुबान में कहा जाता है ठसके वाली खांसी। ठसके वाली खांसी यानी कि जो टेक लगाने से बढ़ती है और या लेटने से, और फिर एक टेम्पो से होती है खांसी, ठन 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 बस चलती जाएगी जहाँ तक कि वो पेट में दर्द होना शुरू हो जाता है। ये बड़ों को और छोटों को ये खांसी जो है इस वक्त चली हुई, इसको एक इसका और भी नाम है लेकिन वो गैर अखलाकी है, मैं नहीं लेता। इस खांसी को उस नाम से हरफ आम में ज़्यादा पुकारा जाता है। वैसे मैं आपको बता दूं ये ठन ठना ठन वाली खांसी है, ठों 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 ठों, बस इसमें ये चलता रहता है। और इसमें नींद आवर सिरप है जिसमें हाइड्रोलिन है, बेनाडोल है, एम्पोड्रीन है, इस तरह के हाइड्रोलिन फार्मूले या अमोनियम क्लोराइड के जो सिरप हैं वो ज़्यादातर इस्तेमाल कराए जाते हैं, क्योंकि इनके इस्तेमाल करने से नींद सही आ जाती है। नींद सही आती है, लेकिन होता यूँ है कि अगले दिन जो है वो बच्चा सुस्त सुस्त और बिल्कुल जो है वो अजीब अजीब सी, वो आँखें बोझल बोझल सी उसकी रहती हैं, सुस्त हो जाता है। इस तरह के सिरप भी इस वक्त इस खांसी पे काम नहीं कर रहे। ये बच्चों में और बड़ों में, बुज़ुर्गों में, ख़वातीन में भी ये शदीद तरह की खांसी चल रही थी। तो मैंने कहा इसके हवाले से मैं आपको एक नुस्खा बता दूं। नुस्खा ये है जी, आम जो नुस्खा है, मुझे यूएस से, यूएई से और बाहर से सऊदीया वगैरह से भी काफ़ी सारी कॉलें आई कि जी आप इस तरह के नुस्खे बताते हैं कि चीज़ें हमें जो है वो यहाँ दस्तयाब नहीं होती, कोई ऐसे नुस्खे आसान से बताएं जो हम भी वहाँ कर लें। तो सबसे पहले मेरे उन बहन भाइयों के लिए मैं ये नुस्खा बता दूं कि आपने लेनी है सौंफ। सौंफ तो आम चीज़ है ना, पहचान में आ जाती है। आपने लेनी है सौंफ, 2 चम्मच सौंफ के ले लिए, 2 चम्मच ले लें मुलट्ठी के, और 2 चम्मच लेंगे खसखाश के। खसखाश या खसखस भी कहते हैं उसे। ये आप ऐसे करें कि 2 चम्मच, तीनों चीज़ों के 2-2 चम्मच लेके या बराबर वज़न लेके इनको पीस के रख लें। अब आपने करना ये कि एक खाने का चम्मच लिया, 1 कप पानी में डाला, 2-3 दफ़ा 4 दफ़ा उसको पकाया। पकाने के बाद आप उसको छान लें। उसमें अगर शुगर है तो आप वैसे फीका पी लें चाय की तरह, या फिर अगर शुगर नहीं है तो आप उसमें शहद, गुड़ या कोई भी चीनी, मीठा वगैरह मिला के आप इस्तेमाल कर सकते हैं। इससे ये होगा कि जो खांसी की शिद्दत है वो काफ़ी हद तक ख़त्म होगी, और अगर आप सुबह शाम इस्तेमाल करते रहेंगे तो बेहतर है। दूसरा, अगर वहाँ उनाब मिल जाए जो बेर की मानिंद होता है, उनाब मिलता है, बेर की तरह होता है वो, अगर वो मिल जाए तो बहुत अच्छी बात है। नहीं मिलता तो बस इन 3 चीज़ों पे आप गुजारा करें, इंशाअल्लाह ताला खांसी आपकी ठीक हो जाएगी। दूसरा, इस खांसी के साथ अगर गले में दर्द हो रहा हो शदीद किस्म का, तो फिर आपने 2 पिंच हल्दी जो है वो इस चाय के साथ या इस जोशांदे के साथ 2 पिंच हल्दी भी इस्तेमाल करनी है खाने के तौर पे, यानी मुंह में रखें और ऊपर से ये कावा, ये जोशांदा जो है ये पी लें। ये सुबह शाम पिए। ये गले और टॉन्सिल्स के लिए है, जब हल्दी इसके साथ इस्तेमाल की जाती है तो इसके हवाले से बहुत अच्छी होती है, और ये भी घर में दस्तयाब है। अब आ जाते हैं जी हम अपने इलाके में, पाकिस्तान में है जी। यहाँ पर जो हमारे बहन भाई हैं उनके लिए नुस्खा है, क्योंकि यहाँ ये चीज़ें बआसानी मिल जाती हैं। तो वो लेंगे सौंफ और मुलट्ठी के साथ लेंगे खसखाश, ठीक है। फिर इसके साथ लेंगे उनाब, ठीक है। इसके साथ लेंगे जी गाव ज़बान, बर्ग बनफ्शा। बर्ग बनफ्शा, ये चारों चीज़ें, ये और 2 चीज़ें मुलट्ठी और सौंफ, ये सारी चीज़ें बराबर वज़न लेके पीस के रख लें। मुलट्ठी की मिकदार 60 ग्राम रखें, बाकी चीज़ें आप 30-30 ग्राम कर लें। इनको रख लें और इसका 1 खाने का चम्मच लिया, इसी तरह 1 कप पानी में पकाया। पकाने के बाद 2-3 दफ़ा जोश आ जाए उसके बाद छान के उसको और नीम गरम इसको जो है वो पिएँ।
मीठा करके पी सकते हैं। बच्चों को पिलाएं तो 2-2 3-3 चम्मच इसके पिला सकते हैं। और आधे कप तक बच्चे को 5 साल 6 साल का बच्चा हो तो आधे कप तक का आप ये जुशाना दे सकते हैं। जो छोटा चाय वाला नहीं कप होता, आधे कप इसके बराबर आप दे सकते हैं। इंशाअल्लाह ताला जो है पहले दिन में ही 1-2 खुराकों से आपको बहुत फ़र्क महसूस होगा और आहिस्ता आहिस्ता इंशाअल्लाह ताला खांसी ठीक हो जाएगी। तिब के हवाले से मैं बता दूं आपको, जो लोग ये नहीं बना सकते यहाँ पर रहने वाले, वो कोरेज़ कूल सिरप ले सकते हैं करशी का, और स्वाज़ोल सिरप ले सकते हैं तैयबी का। ये दोनों इस खांसी के लिए बहुत मखसूस हैं, ठीक है। ये यानी अच्छे हैं, इनके रिज़ल्ट बहुत अच्छे हैं। तो उसमें भी ये तमाम अज्जा मौजूद हैं जो मैंने बताए हैं। वो फिर आप उसके ऊपर जो मिकदार लिखी हुई है सिरपों के ऊपर वो इस्तेमाल करें तो इंशाअल्लाह ताला बहुत फ़ायदा होगा। हमारे ज़ईफ़ लोग जो हैं, बुज़ुर्ग जो लोग हैं, उनकी जो खांसी होती है वैसे ही उनका मिजाज बलगम की तरफ रुग़बत ज़्यादा रखता है, तो वो ऐसा करें 1 कप कावा ले लें, जुशांदा बना लें तो ठीक है, अगर नहीं तो फिर 1 कप कावा लें, उसमें 2 चम्मच स्वाज़ोल के डाल दें, 2 चम्मच कोरेज़ कूल के डाल दें कावा चाय में, और गरम गरम पिएँ, सुबह दोपहर शाम पिएँ, तो आपकी खांसी जो है वो काफूर हो जाएगी, ख़त्म हो जाएगी इंशाल्लाह। और बच्चों को भी आप जो मिकदार है उसके हिसाब से दे सकते हैं। जिन लोगों को ये जुशांदा बनाने में दिक्कत होगा, जुशांदा बनेगा तो फिर ये जादुई काम करेगा, अगर नहीं तो फिर आप ये 2 सिरप जो है इनके नाम याद रखिएगा, ये इस्तेमाल कर सकते हैं। ये बड़ा अहम नुस्खा था जी, मैंने कहा आप तक पहुँचा दूँ। और दुआओं में याद रखिएगा। वीडियो अच्छी लगे तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, बेल आइकॉन के बटन को ज़रूर दबाइएगा। दुआओं में याद रखिएगा जी। अल्लाह निगहबान।